तो दोस्तों हमारे ये फॉल्ट डिटेक्टर की जो साउंड प्रॉब्लम थी उसका पार्ट 2 है। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो ज़रूर देखें। तो दोस्तों अभी हम इस नोजल को चेक करेंगे आप लोगों के सामने। तो ये किस तरीके से वर्क कर रही है, तो ये बिल्कुल अच्छी तरीके से वर्क कर रही है, इसमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। पर ये ट्रैक्टर पे वर्क नहीं करती, तो इसका आखिर क्या कारण हो सकता है, तो ये आप वीडियो में देखना। वीडियो आप पूरा देखोगे तो इसकी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। अभी हम नोजल को फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद ट्रैक्टर को स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे। अभी हमने नोजल को चेक किया तो वो बिल्कुल सही निकली, तो हमने नोजल वापस लगा दी है। और किस तरीके से इसको सही करते हैं उसकी भी जानकारी आपको आगे वीडियो में मिलेगी। तो अभी हमने इसकी नोजल फिटिंग कर ली है, पाइप फिटिंग करके इसको स्टार्ट करेंगे। एक बार स्टार्ट करके आपको इसका साउंड चेक कराएंगे एक बार। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि जो दिखता है वही होता है, कभी प्रॉब्लम दिखती कहाँ है और निकलती कहाँ है। ये आपने देखा होगा कि इसकी जो पाइप है उसमें भी तेल आ रहा है, प्रेशर पाइप में भी, फिर भी हमारी जो नोजल है उसमें तेल नहीं आ पा रहा। तो उसका और क्या कारण हो सकता है, इसीलिए मैंने इसका पार्ट 2 बनाया है। अगर मैं चाहता तो आपको बोल देता कि मैंने इसकी नोजल की सफाई करके लगा दी और ट्रैक्टर ठीक हो गया, तो ऐसा नहीं है। जो भी है वो आपके सामने है, कभी कभी ऐसी भी प्रॉब्लम आ जाती है। तो अभी हमने इसकी नोजल लगा दी है। नोजल लगाने के बाद ट्रैक्टर को स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों अभी हमने ट्रैक्टर को स्टार्ट किया है, तो इसका साउंड अभी भी सही नहीं आ रहा है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। साउंड इसका वैसा का वैसे ही है, बिल्कुल भी ट्रैक्टर में फ़र्क नहीं पड़ा है। इसका मतलब प्रॉब्लम और कहीं है। तो आखिर इसमें प्रॉब्लम कहाँ है अभी हम आपको दिखाएंगे। इसके में जो प्रॉब्लम है वो किस में निकलती है, तो हमने इसकी ये पंप की प्लेट खोली है दोस्तों, और इसमें जो ये स्क्रू है इसको हम हल्का सा ढीला करके, और इसका जो प्लेंजर का जो तेल है उसको बढ़ाना है हमें। तो उस तेल को हम बढ़ा के एक बार इसको स्टार्ट करके चेक करेंगे। वैसे ये एक्यूरेट सेटिंग डीजल पंप की जो मशीन होती है माइको की, वहाँ सेट होता है, पर हम इसको प्रैक्टिकल करके यहाँ स्टार्ट करके इसको चेक करके देखेंगे। तो अभी हमने इसको सेट किया है हल्का सा, और स्टार्ट करके हम इसको चेक कर रहे हैं अभी आपके सामने। तो अभी रेस देके देखते हैं एक बार। तो इसमें काफ़ी हद तक इसका धुआं भी बंद हुआ है, पहले ज़्यादा धुआं दे रहा था, अभी इसका धुआं भी काफ़ी कम हो चुका है। फिर भी हम इसको एक बार चेक करेंगे, पाइप खोल के इसकी चेक करेंगे। अगर हमारा पाइप खोलने से साउंड चेंज होता है तो, क्योंकि अभी हम इसको मशीन पे नहीं चढ़ाएंगे, उसको वैसे ही सेट करेंगे। तो ये नट खोल के एक बार और इसको सेट करेंगे। तो एक बार अब और हमने इसको सेट किया, तो अभी भी इसमें थोड़ी सी हमें दिक्कत नज़र आ रही है। तब हम क्या करेंगे कि इसकी जो पाइप है इसको खोल के चेक करेंगे। अगर इसका साउंड चेंज हो जाता है पाइप खोलने से तो हमारा ट्रैक्टर ओके है। और अभी भी काफ़ी हद तक इसका चेंज तो हो रहा है इसमें, पर इतना नहीं हो रहा जितना होना चाहिए। तो अभी हम क्या करेंगे, इसकी 2 नंबर पाइप भी खोल के एक बार हल्का सा ढीला करके इसको चेक कर लेंगे। तो इसमें हमें इसका साउंड चेंज नज़र आ रहा है, और एक बार और हम इसको हल्का सा सेट करेंगे। इसी तरीके से सेट करना होता है, क्योंकि हमारे पास यहाँ कोई नाप तो रहता नहीं है, तो इसको ऐसे ही सेट करना होता है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आपको क्लियरली वीडियो दिख भी नहीं रहा होगा, तो मैं मशीन पे भी पंप लगा हुआ था उसको कैसे सेट करेंगे उसका भी मैंने हल्का सा वीडियो बनाया है, तो वो भी आप लोगों को दिखाएंगे आगे। तो ये कुछ इस तरीके से सेट होता है दोस्तों। स्क्रू ढीला करने के बाद हमें जो प्लेंजर का जो तेल है वो इस तरीके से धीरे धीरे बढ़ा देना है।
अगर आप लोगों का इस वीडियो पे अच्छा सपोर्ट रहा तो अलग से इसका वीडियो बना के आपको दिखाएंगे कि कभी कोई दिक्कत हो जाती है। तो अभी फिर हमने इसको स्टार्ट किया, तब ये काफ़ी हद तक इसका साउंड बिल्कुल सही हो चुका है। तो दोस्तों ये एक प्रॉब्लम थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे किसान भाइयों में शेयर करें ताकि उनको ये जानकारी मिल सके। हल्का सा धुआं दे रहा है ट्रैक्टर, क्योंकि ट्रैक्टर पुराना है, पर बाकी हमारा जो ट्रैक्टर है वो ठीक हो चुका है। शायद आपको साउंड में नज़र आ रहा होगा। तो अभी हमारा जो ट्रैक्टर है वो ठीक हो चुका है, एक जरा सी इसमें प्रॉब्लम थी। तो दोस्तों ये जो स्क्रू है ना, ये वाला स्क्रू, इसको हमें ढीला करना है। और इसके नीचे आपको एक रिंग टाइप दिख रहा होगा, ये स्क्रू हमें ढीला करना है। ये इसकी गवर्नर राड है, गवर्नर राड का स्क्रू ढीला करना है। ये भी फार्मटेक का ही पंप है, पर ये नए मॉडल का है, वो फोल्ड का था, ये फार्मटेक का है। तो इसमें क्या है, ये जो अभी तो इसमें तो एलंकी देने लगी कंपनी, इसमें तो एलंकी देने लगी, पर पहले वाले में स्क्रू ये। तो ये नट हमें ढीला करना है। और जैसा कि हमारे जो पंप वाले भाई साहब हैं आपको दिखाएंगे, इसको ढीला करने के बाद इसके जो आपको नीचे एक रिंग टाइप दिख रहा होगा कुछ, तो इसको हल्के हल्के इस तरीके से इधर देंगे तो हमारा जो प्लेंजर का तेल बढ़ेगा, और इसको वापस इधर देंगे तो हमारा प्लेंजर का तेल कम होगा। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। धन्यवाद।